हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एस के मैथ्स यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, रेलवे एनटीपीसी परीक्षा 2022 से संबंधित एक महत्वपूर्ण नोटिस आ चुका है और ये नोटिस आया है लेवल 5 एंड लेवल 2 का जो टाइपिंग टेस्ट होना है उसको लेकर उसके रिगार्डिंग आया है। और इसके साथ में ही इस नोटिस में ये भी बताया गया है कि कब आपका जो ई एडमिट कार्ड होता है वो जारी होगा और इसके बाद में CBT-ST के में कौन सा फॉन्ट आएगा और कितनी मिस्टेक अलग हो सकती है वो सब इसी वीडियो में बताई जाएगी। और इसके साथ में लेआउट कौन सा होगा ये भी पूरे वीडियो में हम जानकारी देंगे। और फ्रेंड्स, खास बात ये रहेगी कि ये पूरा वीडियो हम और पूरा जो नोटिस है वो हिंदी भाषा में समझेंगे और हिंदी भाषा में ही नोटिस को कन्वर्ट करके हम समझेंगे। तो चलिए दोस्तों, पूरा नोटिस देखते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने RRB बेंगलोर की वेबसाइट से ये नोटिस डाउनलोड किया है और इसको हिंदी भाषा में कन्वर्ट किया है। इसके बाद में देखिए फ्रेंड्स, भारत सरकार रेल मंत्रालय रेलवे भर्ती बोर्ड बेंगलोर की तरफ से है और 3/01/2019 के रिगार्डिंग ये ऑफिशियल नोटिस है। तो दोस्तों, विभिन्न NTPC स्नातक और स्नातक पदों की भर्ती के लिए कंप्यूटर आधारित टाइपिंग कौशल परीक्षा CBT-ST पर नोटिस उम्मीदवारों को विशेष निर्देश। और ये निर्देश क्या है देखते हैं हम फ्रेंड्स। फर्स्ट निर्देश है कि कंप्यूटर आधारित टाइपिंग स्किल टेस्ट CBT-ST 12 अगस्त 2022 को आयोजित होने वाला है। तो इन्होंने डेट बता दी है कि 12 अगस्त 2022 को आयोजित होगा, ये पहले से ही मालूम था। और आपके कौन से शहर में एग्ज़ाम होगा, शहर की सूचना पर्ची 3/8/2022 तक लाइव होगी। तो आज से आप 3/8/2022 तक शहर कौन से शहर में आपका एग्ज़ाम होना है वो देख सकते हैं। नेक्स्ट इन्होंने लिखा है कि उम्मीदवारों को कम से कम 300 शब्द टाइपिंग करने होंगे अगर उन्होंने अंग्रेजी चुनी है। तो अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग कर रहे हो तो 30 वर्ड प्रति मिनट की टाइपिंग होनी चाहिए और 300 शब्द कम से कम टाइप करने चाहिए। और हिंदी में अगर आपकी स्पीड है तो कम से कम 25 शब्द होनी चाहिए, यानी 250 शब्द आपको टाइपिंग करने हैं। दूसरा पॉइंट है, उम्मीदवारों को RRB वेबसाइटों पर उनके द्वारा दिए गए विकल्प के अनुसार अंग्रेजी या हिंदी में टाइप करना होगा। यानी जो अभी विकल्प भराए गए हैं उनमें अगर आपने अंग्रेजी टाइप किया है तो अंग्रेजी में आएगा आपका, और हिंदी में टाइप किया है तो आपको हिंदी में टाइप करना होगा। अंग्रेजी उन लोगों के लिए टंकण भाषा होगी जिन्होंने अपने विकल्प का प्रयोग नहीं किया है। जिन्होंने कोई विकल्प नहीं चुना उनके डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज होगी इंग्लिश। इसके बाद में टाइपिंग टेस्ट के लिए हिंदी का चयन करने वाले उम्मीदवार को जिन्होंने हिंदी का चयन उम्मीदवारों ने किया है उनको कृतिदेव या मंगल फॉन्ट के उपयोग से परिचित होना चाहिए। यानी जो कैंडिडेट हिंदी में देंगे उनको कृतिदेव या मंगल फॉन्ट में टाइपिंग करनी होगी। नेक्स्ट है तीसरा पॉइंट, परीक्षा सत्र में 3 भाग होंगे और उसमें पहला भाग होगा वार्म अप करने के लिए 1 मिनट के लिए टाइपिंग अभ्यास और कुंजी बोर्ड से परिचित हो। यानी पहले 1 मिनट तक आप जो कीबोर्ड है उससे अच्छी तरह वाकिफ़ हो सको और टाइपिंग का अभ्यास कर सको, वो 1 मिनट रहेगा। उसके बाद में 30 सेकेंड का ब्रेक रहेगा और इसके बाद में जो 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट होगा वो मूल्यांकन के लिए जारी किया जाएगा। यानी मूल्यांकन के लिए जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो 10 मिनट का होगा और वो तीसरा पार्ट होगा। इसके बाद में चौथा पॉइंट दे रखा है इन्होंने नोटिस में, चूँकि कौशल परीक्षण गति का निर्धारण करने के लिए है, ऐसे उम्मीदवार जिन्होंने पास पूरा कर लिया है वे परीक्षा की अवधि यानी 10 मिनट के भीतर शुरुआत से ही पैसेज को फिर से टाइप कर सकते हैं। जो उम्मीदवार 10 मिनट में कम से कम एक बार पूरे पैसेज को टाइप नहीं करेंगे उन्हें योग्य माना जाएगा। उन उम्मीदवारों के टैब जो अंग्रेजी में 300 शब्द या हिंदी में 250 शब्द टाइप नहीं करते हैं, निर्धारित समय का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों, इन्होंने बताया है कि आप अगर आपकी ये कौशल परीक्षण गति का निर्धारण करने के लिए तो जिन्होंने 10 मिनट की भीतर की अवधि में एक बार पूरे पैसेज को टाइप कर लिया है तो वो वापस से फिर से टाइप कर सकते हैं। और इसके बाद में जो उम्मीदवार अगर 10 मिनट में भी पूरा कम से कम एक बार नहीं टाइप कर रहे हैं तो उन्हें अयोग्य मान लिया जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट पांचवा पॉइंट है कि उम्मीदवार द्वारा टाइप किए गए पैसेज का मूल्यांकन इस प्रकार किया जाएगा। अब इसमें 5वें पॉइंट में पूरा मूल्यांकन बताया गया है, तो ध्यान से हम देखेंगे कि गलतियों को पूर्ण गलतियों और आधी गलतियों के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा। यानी कि हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक। अब कैसे टाइप करेंगे
तो देखिए टाइप किए गए कुल शब्दों में से 5% गलतियों को अनदेखा किया जा सकता है, यानी कि 5% मिस्टेक अलाउ है आपके, इससे ज़्यादा मिस्टेक अलाउ नहीं है। और इसके अलावा इन्होंने कहा है कि तदनुसार गलतियों की कुल संख्या की गणना निम्नानुसार की जाएगी, और गलतियों की गणना करने का फॉर्मूला भी इन्होंने साथ में दे रखा है कि पूर्ण गलतियों की संख्या प्लस आधी गलतियों की संख्या बट्टा 2 इक्वल टू कुल गलतियां, यानी पूर्ण गलतियों की संख्या प्लस आधी गलतियों की संख्या बट्टा 2 इक्वल टू फुल मिस्टेक होगी, यानी कुल गलतियां इस प्रकार से फॉर्मूले से निकाली जाएगी। गलतियों की संख्या इसके बाद में निकालेंगे। गलतियों की संख्या माइनस टाइप किए गए शब्दों की कुल संख्या का 5% इक्वल टू गलतियों की अंतिम गणना। नेक्स्ट है उम्मीदवारों की टंकण गति की गणना निम्नलिखित सूत्र द्वारा की जाएगी। टाइपिंग स्पीड इज इक्वल टू टाइप किए गए कुल शब्दों की संख्या माइनस गलती की अंतिम गणना इंटू 10, यानी जो टाइप किए गए शब्दों की कुल संख्या में से गलती की अंतिम गणना निकाल के उसको 10 से गुणा कर लिया जाएगा, जिससे कि टाइपिंग स्पीड आ जाएगी। सॉरी, ये अपॉन में है, 10 अपॉन में होगा, अगले में देख लिए उदाहरण में अपॉन में दे रखा है 10। तो जैसे कि उदाहरण के लिए यदि कोई उम्मीदवार 30 मिनट में कुल 400 शब्द टाइप करता है और 10 फाइनल करता है, यानी गलतियों की गिनती 10 है, तो उसकी गति इस प्रकार निकाली जाएगी। 400 माइनस 10 गुणा 10 भाग 10 इजिकल टू 300, तो इस प्रकार से 30 वर्ड प्रति मिनट आ जाएगी। नेक्स्ट है अंग्रेजी में न्यूनतम गति 30 शब्द प्रति मिनट और हिंदी में 25 शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए। इसके बाद में 7वां पॉइंट है कि उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे नवीनतम अपडेट के लिए केवल आरआरबी की साइट आधिकारिक वेबसाइटों को देखें और भर्ती प्रक्रिया पूर्णतः कृपया अनधिकृत स्रोतों से गुमराह न हो और उन दलालों से सावधान रहें जो अवैध रूप से विचार करके नौकरी के लिए नियुक्ति के झूठे वादों के साथ उम्मीदवारों को गुमराह करने का प्रयास करते हैं। आरआरबी चयन कंप्यूटर आधारित टेस्ट सीबीटी पर आधारित होते हैं और भर्ती केवल उम्मीदवारों की योग्यता पर आधारित होती है। तो आपको किसी फ्रॉड पर विश्वास नहीं करना है, और ये पूरा जो सिलेक्शन होता है वो मेरिट कम प्रेफरेंस बेस्ड के आधार पर होता है। और ये नोटिस फ्रेंड्स आज का है दिनांक 30/7/2022 का, और रेलवे भर्ती बोर्ड अध्यक्ष का ये सिग्नेचर यहाँ पर। तो फ्रेंड्स ये नोटिस है आरआरबी एनटीपीसी को लेकर। फ्रेंड्स इस फॉर्मूले को हम वापस देखते हैं कि जो कि टाइपिंग स्पीड होगी वो होगी टाइप किए गए कुल शब्दों की संख्या माइनस गलती की अंतिम गणना गुणा 10 अपॉन में समय, यानी कि गलती की जो अंतिम गणना होगी उसको 10 से गुणा करेंगे, क्योंकि परसेंटेज दे रखा है यहाँ पर 5% है, तो जो गलती की अंतिम गणना आएगी उसको गुणा 10 करेंगे और अपॉन में समय करेंगे। समय अगर 10 मिनट का दे रखा है तो 10/10 करेंगे, और इस हिसाब से ये आएगी। जैसे कि कोई 4 टाइप करता है तो 400 माइनस 10 गुणा 10 अपॉन में 10 इक्वल टू 300/10 हो जाएगा, तो जिससे कि ये आ जाएगा 30 वर्ड प्रति मिनट की स्पीड आ जाएगी। तो थैंक्स दोस्तों, ये पूरा वीडियो एनटीपीसी के इस नोटिस को लेकर था। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और उन दोस्तों को ज़रूर शेयर करें जो कि अभी टाइपिंग टेस्ट देने के लिए जा रहे हैं एनटीपीसी के। थैंक्स दोस्तों।